Yes, ma'am. Okay, so we are going to try this method and see how long it takes. Okay, and this method is that we'll be reading out the passage quickly. And okay, so one of you will start reading and we'll just sum up what this passage has after each paragraph. Ma'am, may I? Yes, Monish. Yes, ma'am. Avoiding gridlock. Beginning from the earliest sledges, people have sought ways to move themselves, messages and goods from place to place. By 1900, speeds of up to 120 miles per hour were possible on land. The spread of steamships, the introduction of railways, and the development of bicycles were among the transforming innovations of the 19th century. The scope of transportation in industrial countries was further widened in the 20th century with the mass production of automobile and the development of air travel. Okay, so this passage is on avoiding gridlock. Gridlock is a state of, you know, traffic jam in which the cars are, or whatever vehicles are there, are in such a position that it is not possible to move forward or backward. That is gridlock. Okay, and the passage is on avoiding gridlock. And in passage A, what paragraph A, Monish has read. So it is telling how we have developed transportation. Okay, how people have ways to move forward, how they move messages and goods. That means goods is things from place to place. By 1900, 120 miles per hour were possible on land. Then came the steamships, railways, bicycles. All these came in the 19th century. This is 1900 means beginning of which century? 1900 year mein kaun si century ki beginning thi? 20th century ki beginning thi. Achha? Yes. Jab aapka 18th birthday ho jata hai, to aap kaun se year mein step karte ho? 19th. ठीक है, ऐसे जब 1900 ईयर आ गया तो दैट मींस 1901 जो है वो 20th सेंचुरी का ईयर है. समझ आ गया ये बात? ये वाला पॉइंट आपको बहुत हेल्प करेगा इन रीडिंग्स. ओके, बाकियों में भी, आंसर्स में भी. तो ये सारा कुछ बताया कि कैसे कैसे हमने डेवलप करी ट्रांसपोर्टेशन. नाउ पैराग्राफ बी पढ़ो. चलो, कैन आई रीड मैम? यस यस सना. Since the end of World War II, motor vehicle production has risen almost linearly. As a result, the global car fleet now numbers more than 500 million. In the United States, the number of household vehicles increased at six times the rate of the population between 1969 and 1995. However, while road traffic dominates the transportation system, air transportation is the fastest growing segment. As the road and rail travel have grown, rail has become relatively less important. Okay, so isme kya bataya hai ki itni zyada motor vehicles production hui ki sari duniya mein cars kitni ho gayi, more than 500 million. Global car fleet jo hai 500 million se zyada ho gayi. Theek hai, aur US mein bhi household vehicles 6 times bade hai. उनका रेट बढ़ा है बिटवीन 69 एंड 95. हाउएवर, जैसे जैसे रोड ट्रैफिक बढ़ा है, एयर ट्रांसपोर्टेशन सबसे तेज बढ़ने वाला सेगमेंट है. रोड एंड रेल ट्रैवल ग्रो हो गया है, रेल लेस इम्पोर्टेंट हो गया आगे से. चलो अगला पैरा पढ़ो. Cities have spread out over larger expanses of the land as builders have constructed wide expressways and ample parking to accommodate motor vehicles. Asked in a survey to identify the top influence shaping the American metropolis, a sampling of urban historians, social scientists, and architects choose the highway system and dominance of the automobile as the number one influence. As cities sprawl, cars become essential while transit, bicycling, and walking become less practical. In the Czech Republic, for instance, car use has surged. Ma'am, what is the meaning of surged? Badh jana, bahut tezi se badh jana. Has surged and public transport use has fallen as number of suburban hypermarkets ballooned from 1 to 53 between 1997 and
2000. तो ये इसमें क्या बताया इस पैराग्राफ में, रफली क्या बताया आपने पढ़ा अभी मोनीश, आपने क्या इसका इंफ्रेंस क्या निकाला? मैम सिटीज जो है वो मैम बढ़ गया है, मैम लैंड जो है वो क्योंकि रोड बन गए हैं, एक्सप्रेसवेज बन गए हैं, और जो सिटीज है वो बड़ी हो गई है, और टू क्रिएट डिफरेंट मेट्रोपोलिस एंड स्टेशंस एंड फॉर द रोड एंड फॉर एक्सप्रेसवेज, ठीक है ठीक, और ये बताया सिटी स्प्रॉल कार बिकम एसेंशियल व्हाइल ट्रांजिट, क्योंकि लोग पैदल नहीं चलना चाहते अब. हाँ बिल्कुल बिल्कुल. यस मैम. चलो अब बताओ डी पैसेज पढ़ो सना. Advance in transport technology have brought benefits, but growing vehicle fleets and escalating fuel use have also created problems. Researchers estimate that nearly a million people are killed on the world's road each year, and most of them are pedestrians. Motor vehicle impediments. रोकते हैं कुछ चीज, रोकना, इंपीड रोकना. ओके. मोटर व्हीकल्स इंपीड अदर फॉर्म्स ऑफ ट्रैफिक एंड कॉस्ट डिलेज. कंजेस्टेड रोड्स इन साओ पॉलो हैव प्रमोटेड द वेल्थीएस्ट रेसिडेंट्स टू टेक टू द स्कीज, बूस्टिंग द सिटीज हेलीकॉप्टर फ्लीट टू द थर्ड लार्जेस्ट इन द वर्ल्ड आफ्टर न्यूयॉर्क एंड टोक्यो. तो इसका मतलब क्या है कि जो साओ पोलो में कंजेस्टेड रोड्स इतनी हो गई हैं कि जो वेल्दियस्ट रेजिडेंट्स हैं, जो बहुत रिच हैं, उन्होंने स्काई वाला ट्रांसपोर्ट अपनाया है और हेलीकॉप्टर फ्लीट वहां पे इतना बढ़ गया है कि दुनिया में तीसरे नंबर पे आ गया है. पहले नंबर का न्यूयॉर्क है, फिर टोक्यो, और तीसरे नंबर पे साओ पोलो आ गया. ठीक है, अब वहां पे हेलीकॉप्टर्स बढ़ गए हैं, लोगों ने सड़कें बहुत कंजेस्टेड हो गई हैं तो हेलीकॉप्टर रखने शुरू कर दिए जो रिच है. ठीक है, और इस पे बताया गया कि कितने लोग मारे गए हैं रोड्स पे, pedestrians and all. ठीक है, E paragraph. अच्छा अभी D आगे चल रहा है, चलो सना आगे पढ़ो. Yes ma'am. Roads also cause profound change to ecosystem. A great deal of land in car dependent cities is lost to roads and parking lots. Water quality and quantity both suffer in proportion to the amount of paved roads and parking that cover a watershed. Plants and animals are killed during road construction as well as by vehicle, and roads promote the dispersal of species that are not native to the given area and alert. Sana, मैंने म्यूट करा है, दोबारा अनम्यूट करो. Yes ma'am. मैं वापस से पढूं? वो थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा क्योंकि वो इतना शोर था. जी हाँ मैम. ओके. Water quality and quantity both suffer in proportion to the amount of paved roads and parking that cover a watershed. Plants and animals are killed during road construction as well as by vehicles, and roads promote the dispersal of species that are not native to a given area and alert the physical and chemical environment. हाँ, तो roads बनाने से ecosystem में क्या-क्या change आ रहा है इस paragraph में वो बताया गया. E paragraph पढ़ो, मोनीश. Yes, ma'am. The single largest contributor to the cost of transportation borne by society in many countries is illnesses and deaths from air pollution. One challenge, therefore, is to tackle immediate health threats from the most polluting vehicles. By adopting policies that promote cleaner technologies, governments can take one important step towards solving this problem. Okay. जो ट्रांसपोर्टेशन जो सब उसका सबसे ज्यादा नुकसान क्या हो रहा है लोगों को, पोल्यूशन की वजह से इलनेस और डेथ. ठीक है, तो हेल्थ थ्रेट्स हो रही हैं. अगला पैरा पढ़ो, सिर्फ जिस्ट निकालनी है जब आप पढ़ते हो. ठीक है, चलो. टुडे ट्रांसपोर्टेशन प्लानर्स इंक्रीजिंगली रिकॉग्नाइज दैट बिल्डिंग मोर रोड्स डज नॉट नेसेसरली सॉल्व ट्रैफिक प्रॉब्लम्स. माइकल रेप्लॉगल, a transportation specialist, came up with the analogy, adding highways capacity is like buying larger pants to deal with your weight problem. As new roads attract more cars. Yes. Regions that have invested in very heavily in roads have fared no better at easing traffic than those that have invested less.
Measures to diversify transportation options include regulations to curb car traffic, price incentives to reduce motor vehicles use and boost alternatives, and changes in urban design that enhance the viability of cycling, walking and public transport. ये इन्होंने क्या बताया है कि और सड़कें बनाने से कुछ नहीं होने वाला. और सड़कें बनाने का मतलब है कि अगर आप मोटे हो रहे हो तो पैंट ढीली खरीद लो. है, समझ आया? मोटे हो रहे हो तो पैंट ढीली खरीद लो, मतलब मोटापे का कंट्रोल मत करो, कारें कम नहीं करो, सड़कें बड़ी करते रहो, इसका ये मतलब है. समझ आ गए? और ये आपको मैं बताऊं, ये एक एसे भी आया इसका. चलो एनीवेज, ठीक है. और उन्होंने और ट्रीटमेंट्स बताए हैं कि क्या क्या करना चाहिए. ठीक है, चलो जी पैराग्राफ देखो, कोई भी पढ़ दो. कमल आप पढ़ दो. इंडिविजुअल्स मेक डिफरेंट चॉइस. हाँ चलो पढ़ो पढ़ो, सना पढ़ दो. चलो ओके मैम. इंडिविजुअल्स मेक डिफरेंट चॉइस एवरी डे अबाउट डिफरेंट ट्रांसपोर्टेशन मोड्स बेस्ड इन पार्क ऑन परसेप्शंस अबाउट सेफ्टी एंड कंफर्ट. पुअरली मेंटेन्ड साइकिलिंग एंड पब्लिक ट्रांसपोर्ट नेटवर्क्स आर देयरफॉर लेस अपीलिंग than the private car. High income residents of Mexico City surveyed in a recent study of travel behavior said they feared robberies on bus and that they would use public transportation only if it were safe. Well organized and comfortable. People are also influenced by cars' image of freedom, power, and modernity. To many young people, getting a driver's license is a rite of passage. In one survey in England, young adults were asked, "Imagine that you are able to have one of the following two rights: the right to vote in an election or the right to obtain a driving license." Which would you choose? Some 72% choose the license. हाँ चलो, अब ये इसमें क्या समझ आया, इसकी जिस्ट क्या है इस पैराग्राफ की? देखो कारों के उन्होंने ये फायदे बताए हैं, कारों के तीन फायदे बताए हैं इन्होंने इस पैरे में. क्या बताए हैं? फ्रीडम, पावर, मॉडर्निटी. ठीक है, कारों के ये फायदे हैं. फ्रीडम मिलती है, कहीं भी जा सकते हो, पावर है, स्टेटस सिंबल भी है और मॉडर्निटी है. ठीक है चलो एनीवेज. और फिर लोगों से ये भी पूछा गया कि वोटिंग का चूज करोगे के लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस. चलो एच पैरा पढ़ो. यस यस एनीबॉडी प्लीज. बट व्यूज एंड बिहेवियर्स मे चेंज as congested roads thwart the car's promise of individual freedom and power. The category traffic congestion and urban sprawl was the major concern. Ma'am, thwart means sprawl. Sprawl matlab jo phailna, side mein phailna. City sprawl kar rahi hai, matlab phail rahi hai charo taraf. Aage bhi aaya ye word, pehle bhi aa chuka hai sprawl. Theek hai? No ma'am, thwart. Thwart jo hai, jo roads hai, thwart karti means usko निगेट करती है एक तरह से, थॉट करना. ठीक है. The category traffic congestion and urban sprawl was the major concern of both urban and suburban Americans. And nationwide it tied with crime and violence as the top worry according to 5 public opinion surveys around the country. ठीक है. और जो ये traffic congestion है, urban sprawl है, तो ये सब के इसको इसको उन्होंने क्या किसके साथ लिंक करा? क्राइम एंड वायलेंस से. ठीक है, आए पढ़ो. द ऑटोमोबाइल केम टू डोमिनेट द वर्ल्ड्स रोड इन द लास्ट सेंचुरी द एज ऑफ ऑयल. टुडे विद द एनवायरमेंटल एंड सोशल कॉस्ट ऑफ रोड ट्रैफिक वेल डॉक्यूमेंटेड एंड विद नेचुरल गैस एंड रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी बिगनिंग टू रिप्लेस ऑयल we can envision a new generation of transportation systems. Vehicles could be cleaner and cities could be made more attractive and functional with integrated networks for bicycles, bus, rail and new types of transit. People will need to work together to build this future and to confront those in government and industry with vested interest in transportation systems that belong to last century.
तो इनका ये कहना है कि ऑटोमोबाइल जो है इसने डोमिनेट कर लिया सड़कों को, अब इन्वायरमेंटल कॉस्ट आ रही है इससे, सोशल कॉस्ट आ रही है इससे, क्योंकि क्राइम वायलेंस बढ़ रहा है, इन्वायरमेंटल कॉस्ट आ रही है, पोल्यूशन बढ़ रही है, ठीक है। तो ये जो न्यूअर एनर्जीज हैं ये प्रमोट होनी चाहिए, लोगों को भी आगे आना चाहिए। एक तरह से सोल्यूशन बताया कि नई टाइप्स ऑफ ट्रांजिट आनी चाहिए, पोल्यूशन भी ठीक हो जाएगी और ट्रांजिट भी बेटर हो जाएगी, जाना भी बेटर हो जाएगा। ये समझ आ गया पैरा? ठीक है, आपको अब हमने टोटल पढ़ा है, हमें लगे हैं 14 मिनट्स लगे हैं टोटल, ठीक है। हाउ मेनी मिनट्स वी हैव स्पेंट एंड वी हैव रेड इट क्वाइट एट अवर पेस, वी हैव नॉट हरीड इट अप, और मैंने साथ साथ आपको मीनिंग कराया है। अगर आप सारे ऐसे ऐसे पूरा पैसेज पढ़ोगे और समझ के करोगे अकेले, तो आपको 14 मिनट में नहीं थोड़ा ज्यादा लगेगा, अभी तो मैंने समझा दिया है। तो इसलिए ये वाला जो मेथड है कि पूरा पैसेज पहले पढ़ना है, शुड यू अडॉप्ट दिस मेथड और शुड यू ट्राई टू स्ट्रेट वे गो टू द क्वेश्चंस? बेटर वो रहेगा। हमने मैंने सिर्फ आपको ये एक मैंने कहा एक बार करा के देखते हैं, अगर आप स्लोली सारा पढ़ोगे तो ये मेथड कई स्टूडेंट्स अपनाते हैं जिनकी रीडिंग फास्ट है। आइदर यू कैन डेवलप योर रीडिंग एंड यू कैन मेक योर रीडिंग फास्ट स्लोली डेवलप करके, या फिर आप सीधा क्वेश्चंस पे जाओ, ठीक है। अभी मैं आपको ये क्वेश्चंस पे लेके जा रही हूँ एंड लेट्स सी हमें हम इस मेथड से करके हमें क्वेश्चंस में कुछ फायदा होता है कि नहीं। ओके, लेट्स सी द क्वेश्चन नंबर वन। सबसे पहला, दिस रीडिंग सेक्शन हैज 9 सेक्शन, पैसेज हैज 9 सेक्शंस ए टू आई, व्हिच सेक्शन कंटेन्स द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन? सबसे पहले द इंपॉर्टेंस ऑफ द मैन्युफैक्चर ऑफ कार्स, इसका आंसर उन्होंने एज एन एग्जांपल करके दिया है, ए है। फिर अ डिस्क्रिप्शन ऑफ द अट्रैक्शन ऑफ कार्स फॉर यंग पीपल, पहले सारे पढ़ लो आपको आइडिया लग जाएगा कौन से पैसेज पे जाना है। अ डिस्क्रिप्शन ऑफ द अट्रैक्शन ऑफ कार्स फॉर यंग पीपल, अ कंपैरिजन ऑफ द ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन एंड कार ओनरशिप, ठीक है। अ लिस्ट ऑफ, हाँ आपको अब समझ आ रही है सब, ये जो है कंपैरिजन ऑफ ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन एंड कार ओनरशिप कौन से पैरे में है मैम? नीचे इनको टाइटल भी दिए हैं, उनसे हमने मैच करना है बेटे, वो अगले क्वेश्चंस हैं। अभी हम 1-5 पे है, 1-5 पे हमको आपको सिर्फ पैसेज पैराग्राफ बताना है, किस पैराग्राफ में ये सब है। पहले क्वेश्चंस 5-6 पढ़ लो, वील गो बैक टू द पैराग्राफ्स। अ डिस्क्रिप्शन ऑफ द अट्रैक्शन ऑफ कार्स फॉर यंग पीपल, अब यंग पीपल को कार्स अट्रैक्ट कर रही है, हमने कौन से पैरे में पढ़ा था? पावर और वो सब चीजें, जी है? जी जी मैम, जी। लेट्स गो एंड सी, यंग पीपल को अट्रैक्ट कर रही है कार्स। टू मेनी यंग पीपल गेटिंग ड्राइविंग लाइसेंस, जी है मैडम, जी पैराग्राफ सेकंड, सब पैरा। यस मैम, टू मेनी यंग पीपल, पीपल आर आल्सो इन्फ्लुएंस्ड बाय द कार्स इमेज। हाँ, तो ये हो गया आपका, ये हमने पढ़ा था ना, पावर और वो सब है, यंग पीपल को ये कर रही है, जी इज द आंसर। अब नेक्स्ट वाला देखो क्वेश्चन, अ कंपैरिजन ऑफ ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन एंड कार ओनरशिप, ये कौन से पैरे में पढ़ा था आपने? पॉपुलेशन की ग्रोथ कौन से पैरे में पढ़ी थी आपने? और उसके साथ साथ कार, बी पैराग्राफ में, ठीक है। और इसमें क्या है कि ये देखो, 6 times household vehicles increase हुआ है than the rate of population, और population और cars के number की B में बात हुई है, तो अब आपको B answer मिल गया, ठीक है। अब third question देखो, a list of energy sources which have advantages over oil, अभी हमने पढ़े थे, I very good. Then reasons why expanding the road network has failed to reduce traffic congestion. और किस पैरा में पढ़ा था कि रोड नेटवर्क बड़ा करने का मतलब है मोटे हो गए तो पैंट बड़ी ठीक है, एफ में। अच्छा, अगला देखो, a city where the rich have begun commuting by air. मैम, ये जो हेलीकॉप्टर वाला हेलीकॉप्टर, हाँ वेरी गुड। तो
तो आपने दी, अगर दी, आपने दी, हाँ जी डी ठीक है एयर वाला आपने इसमें पढ़ा था ना एयर वाला ये देखो हैव गॉन टू द स्काइज फॉलो ठीक है. अब क्वेश्चन नंबर 6 पे आ जाओ. ये जो क्वेश्चन है मैच करने हैं, अभी आपने सारे पढ़े हुए हैं, अब आप इनको वैसे ही मैच कर लेना बिकॉज यू रेड द पैराग्राफ. द डेवलपमेंट ऑफ मॉडर्न सिटीज बोथ रिफ्लेक्ट्स एंड कॉन्ट्रीब्यूट्स टू व्हाट. मॉडर्न सिटीज की डेवलपमेंट किसको रिफ्लेक्ट करती है. ऑप्शन में से पढ़ो और बताओ क्या है. डोमिनेंस ऑफ ऑटोमोबाइल. हाँ बिल्कुल डोमिनेंस ऑफ ऑटोमोबाइल ई आंसर जाएगा. वेरी गुड. ठीक है इसको करने का एक और तरीका है. अब इसको करने का इसका है इसको इसके अच्छे से करो. मॉडर्न सिटीज की जो डेवलपमेंट है वो रिफ्लेक्ट करती है और कंट्रीब्यूट करती है ट्रांसपोर्ट टेक्नोलॉजी को. बिल्कुल नहीं पब्लिक तो आपको डोमिनेंस ऑफ ऑटोमोबाइल को ही रिफ्लेक्ट करती है और ये अंदर हमने पढ़ा भी है. तो एनिमल्स एंड प्लांट्स मे स्प्रेड टू अ न्यू एरिया एज अ रिजल्ट ऑफ व्हाट. एनिमल्स और प्लांट्स को नए एरिया में जाना पड़ेगा एज अ रिजल्ट ऑफ व्हाट. मैम जी वाला जी रोड बिल्डिंग जी रोड बिल्डिंग. रोड बिल्डिंग के लिए हमने पढ़ा था कि सारा इकोलॉजी को डैमेज हो जाएगा रोड से. अभी पढ़ा था ना एनवायरमेंट. ठीक है अच्छा एट क्वेश्चन पढ़ो. पॉसिबल स्ट्रेटजी इज फॉर रिड्यूसिंग द यूज ऑफ प्राइवेट कार्स इंक्लूड. कौन सी स्ट्रेटजी है रिड्यूस करेंगी प्राइवेट कार. New energy source. Traffic congestions. Changes in town planning. F. I think it's F. Changes in town planning. हमने पढ़ा था अभी last में कि जो town planning की जो changes हैं, they will देखो towns को कैसा बनाना चाहिए जिसमें cycle tracks हों और ये सब हों उससे yes, उससे change होगा private car का use. ठीक है इसमें पढ़ा था एफ लास्ट दो पैराज में. अभी जाते हैं वहां पे. अब ये बताओ इम्प्रूव्ड स्टैंडर्ड्स ऑफ मेंटेनेंस वुड इंक्रीज द पॉपुलैरिटी ऑफ पब्लिक ट्रांसपोर्ट. ठीक है उससे पब्लिक ट्रांसपोर्ट की पॉपुलैरिटी बढ़ेगी. अब ये वाला चेंजेस इन टाउन प्लानिंग वाला आंसर देखो कौन से पैराज में था. See, cities could be made more attractive and functional, integrated network for bicycles, bus, rail. यहाँ पे सब दिया हुआ है ना तो इस वहां से ठीक है. ओके अभी नेक्स्ट जो है ना वो आप देखो ये एक तरह से फ्लो चार्ट की तरह है. अब इसमें ना ये नंबर ये 11वां है ये 12th है ये ध्यान रखना वहाँ पे ये 13th है तो इस ऑर्डर में आपको आंसर्स मिलेंगे पैसेज में. ठीक है तो जैसे जैसे है वैसे देखते जाओ. सबसे पहले डैश एक्सीड्स 500 मिलियन. आपको फटाफट पता चलना चाहिए कि ये कहाँ पे पीपल मोर डिपेंडेंट ऑन. लोग किस पे ज्यादा डिपेंडेंट हो गए हैं. मैम पब्लिक ट्रांसपोर्ट या व्हीकल्स. नहीं यहाँ पे कार्स आ रहे हैं. कार्स पीपल आर मोर डिपेंडेंट ऑन कार्स. और यहाँ पे What exceeds 500 million? Global car fleet. Yes, ma'am. Global car fleet 500 million. देखो यहाँ पे 500 million आपने पढ़ा था. Yes, ma'am. B में. तो global car fleet. Yes, ma'am. लिखा हुआ है. Global car fleet का number more than 500 million. And people are more dependent on what? Ma'am, fleet means. बेटे fleet group of cars को कहते हैं कि जो जोन किसी ठीक है. ग्लोबल कार फ्लीट. अच्छा पीपल आर मोर डिपेंडेंट ऑन कार्स. ये कहाँ पे आंसर. सी एज इट इज कॉल्ड कार्स बिकम मोर एसेंशियल तो पीपल आर मोर डिपेंडेंट ऑन कार्स. ठीक है और फिर 13th क्वेश्चन देखो क्या है. हमने 11th कर लिया ग्लोबल कार फ्लीट. 12th इज पीपल आर मोर डिपेंडेंट ऑन कार्स. 13th क्वेश्चन है डैश deaths in road accidents annually worldwide. अभी पढ़ा था हमने कहीं पे कि million. तो a million या nearly a million या almost a million कुछ भी लिख दो सही हो जाएगा. ठीक है अब ये बताओ 14th question. Covering dash has adverse effects on water supply. कुछ चीज कवर करने से वाटर सप्लाई पे एडवर्स इफेक्ट हुआ ये हमने कहाँ पढ़ा था. Watershed. ठीक है अ वॉटरशेड या वॉटरशेड इज इनफ. एंड मेजर हेल्थ प्रॉब्लम कॉज्ड बाय व्हाट. एयर पोल्यूशन. वेरी गुड.
अब आपने पूरा पैसेज पढ़ा और आपके आंसर्स पूरे हमने कर लिए हैं 23 मिनट्स में, इंक्लूडिंग द पैसेज लाइक दिस. ओके, इंक्लूडिंग रीडिंग द पैसेज स्लोली. आई पुट माय टाइमर ऑन, इट टुक 23 मिनट्स. मैम, आई हैव डाउट इन टॉल्स क्वेश्चन, टॉल्स 12. वेल्थ पीपल आर डिपेंडेंट ऑन, इस पे है डाउट. In B paragraph, air transportation is the fastest moving segment. The sentence paragraph B. See how ये उन्होंने बताया कि road traffic dominate करती है transport system को, पर सबसे fastest growing segment air transportation है. पर डोमिनेट क्या कर रहा है ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को? रोड ट्रांसपोर्ट, रोड ट्रैफिक. मैम 14th वाली की लोकेशन बताइए. 14th वाला क्या है, क्वेश्चन क्या है? 14th दैट इज कवरिंग वाटरशेड. ओके ओके, कहां पे है वाटरशेड? ये है. Water quality and quantity both suffer in proportion to the amount of paved roads and parking that cover a watershed. ठीक है? Okay ma'am. तो यहाँ पे adverse effects on water supply, water quantity and quality, water supply पे adverse effects आते हैं अगर हम watershed को cover करते हैं. ठीक है? Yes ma'am. ठीक है, watershed ये. तो ये इस रीडिंग में अभी आपने बहुत वर्ड सीखे हैं. और ये जो रीडिंग पैसेज है ये आपके आइल्ट्स के बड़े एसेज हैं. पता है एक एसे क्या कहता है कि व्हेन एज सिटीज ग्रो, कुछ लोग एज व्हीकल्स का नंबर ग्रो कर रहा है, सम पीपल से वी शुड बिल्ड मोर रोड्स, वेयर एज अदर पीपल से अदर की सबवेज बनाने चाहिए. ओके, एक तो इनको कंपेयर करने का है, और एक है कि कुछ लोग कहते हैं रोड ज्यादा बड़ी कर दो, चौड़ी कर दो, और कुछ कहते हैं कि और मेथड्स अपनाओ. आप बताओ रोड चौड़ी करने का क्या मतलब हो जाएगा? पैंट ढीली खरीद लो. यस मैम, यस मैम. मोटे हो गए, पैंट ढीली खरीद लो. कितनी ऐसे एग्जांपल डाल सकते हैं मैम? हाँ, ऐसे एग्जांपल डाल सकते हैं. मैंने डाला अपने एस्से में दैट वाइडनिंग द रोड्स वुड मीन बाइंग अ बिगर बेल्ट. ऐसे है, हाँ ऐसे करा हुआ है, पर ठीक से डाल सको तो डालो, वैसे तो नहीं. दिस इज नॉट द राइट मेथड, बिकॉज अल्टीमेटली द लॉन्ग टर्म सोल्यूशन इज दैट वी शुड हैव अदर मेथड्स, क्योंकि रोड्स कारें तो बढ़ती ही चली जाएंगी, कारें कम नहीं होने वाली, तो और मेथड अपनाने पड़ेंगे टू कंट्रोल द रोड ट्रैफिक. और उसमें सबवेज एक इम्पॉर्टेंट है. और सबवे क्या होता है? अब मुझे ये बताओ, आपको मीनिंग नहीं पता स्लेजेस का, आप यहाँ से कुछ इमेजिन कर सकते हो मीनिंग इसका? ये भी आपको रीडिंग में सीखना है, मीनिंग इमेजिन करना वर्ड का. मैम एक स्लेज तो क्रिकेट वाला होता है, एक कौन सा स्लेज? क्रिकेट वाला कौन सा होता है भाई? अरे जो स्लेजिंग नहीं होता है मैम ग्राउंड में. क्या स्लेजिंग होता है ना ग्राउंड में, वो प्लेयर अगेंस्ट टीम के प्लेयर को मतलब स्लेज करते, वो एक स्लेज होता है, मतलब पोक करते अगेंस्ट टीम के मेंबर्स को मैच के बीच, एक वो स्लेज होता है. ये कौन सा स्लेज है? अच्छा एक मिनट मैम, टलान हो किंतु मैम स्लेज है, टलान मैम नहीं, उन्हों स्लेज नहीं कहते, उन्हों स्लाइड, उन्हों स्लेज नहीं कहते. स्लेज देखो, स्लेज अभी यहाँ पे पहले ये पैसेज देखो, मेरे को पहले पैसेज दिखाओ. ये देखो इसमें क्या है, बिगिनिंग फ्रॉम द अर्लीस्ट स्लेजेस पीपल हैव सॉट वेज टू मूव देमसेल्व्स. अब इसका मतलब मूव देमसेल्स का एक वे है स्लेज, इतना समझ आ गया आपको? जो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, अर्ली स्टेजेस करने के लिए, सबसे पहले क्या उन्होंने, लोगों ने क्या डेवलप किया? स्लेज, एक जगह से दूसरी जगह मूव करने के लिए
अर्लियर स्लेजेस, पीपल हैव सॉट वेज टू मूव देमसेल्व्स, अपने आप को मूव करने के तरीके. और सबसे पहला तरीका क्या था, बिगिनिंग क्या थी, स्लेजेस. स्लेज अब आप इमेजिन करो क्या हो सकता मीनिंग. मैम पैसेज नहीं, मैम शुरुआत. देखो देखो, अ व्हीकल फॉर ट्रैवलिंग ओवर स्नो एंड आइस. ओह माय गॉड, ये क्या हो गया, वेयर इज माय डिक्शनरी. ये स्लेज है, ठीक है, ये इसकी फोटोज हैं. अब ये मेरे को फोटोज आपको दिखानी है. ओह माय गॉड, जब मैं उसको क्लिक करती हूँ समथिंग हैपेंस. मैम जैसे स्लेज हैमर होता है जो एक पॉइंटेड होता है, उस तरह का कुछ. नहीं नहीं बेटे, स्लेज होता है जो एक, आप आपने कभी वो मूवीज वगैरह में देखा है, मूवीज वगैरह में जो डॉग्स है स्नो के ऊपर एक स्लेज को आगे लीड कर रहे हैं और उसके ऊपर बंदा बैठा. ओके मैम, कार्ट टाइप का होता है, कार्ट कार्ट होता है. अ व्हीकल यूज्ड टू मूव ऑन अ स्नो. हां वो मेरा ये जब मैं इसमें डालती हूं ना डिक्शनरी में, वो डिक्शनरी को कुछ हो रहा है, प्रॉब्लम आ रही है. एनीवेज स्लेज इज, कैन यू सी दिस डिक्शनरी शेयर करी मैंने आपसे, कैन यू सी दिस. यस मैम. A vehicle for traveling over snow and ice. Ice with long narrow strips of wood or metal. ठीक है? Instead of wheels. Larger sledges are pulled by horses or dogs. Smaller ones are used for going downhills as a sport or for pleasures. ठीक है? इसको sledge कहते हैं. अब देखो, अगर आपको इसका meaning नहीं भी पता था, अगर आपको इसका meaning नहीं भी पता था, तो आपको ना imagine करना है meaning किसी भी word का. ये आपको एक चीज सीखनी है. अभी आपको इसको पढ़ के ये समझ आ रहा है कि ये कुछ मूव करने की चीज है. सी देखो, बिगिनिंग फ्रॉम द अर्लीस्ट लेजेस, पीपल हैव सॉट वेज टू मूव देमसेल्व्स. तो ये समझ आ रहा है कि सबने कोई चीज है. मैम ये वाला वर्ड तो सबने पढ़ा ही होगा, लाइक अर्ली लाइफ में, हिस्ट्री में, स्लेजेस. नहीं वो पढ़ा हो चाहे नहीं हो, वैसे मैं कह रही हूँ आपको इमेजिन करना है. आपको यहाँ से इमेजिन करना आ रहा है कि कुछ मूव करने की चीज है स्लेज. See, beginning from the earliest sledges, people have sought ways to move themselves. Yes, yes, ma'am. ये तो आ ही रहा है कि people ने अपने तरीके ढूंढ लिए थे move करने के लिए, अपने आप को, messages को, goods को. ठीक है? तो ये move करने के तरीके हैं. ठीक है? एक मिनट, just give me one minute. ओके ये आपका हो गया स्लेजेस. और वर्ड बताओ, और इसमें कौन से वर्ड सीखे. ये सारे वर्ड्स आपके लिए इम्पोर्टेंट है, आपको ऐसे राइटिंग में भी काम आ सकते हैं, बिकॉज सिमिलर ऐसे है इस पैराग्राफ में. और कोई वर्ड है जिसका मीनिंग आपको करना है? नो मैम. नो, बी पैराग्राफ में देखो. बी पैराग्राफ में लीनियरली का क्या मतलब होता है? लीनियरली मैम फ्लैट, तो लाइन में. हाँ, जो सीधा एक लाइन में, नहीं सर्कुलर और लीनियर होता है. लीनियर होता है जो सीधा चलता है, फ्लैट नहीं. मतलब सीधा मतलब वही कहने का मतलब वही था मैम मेरा. हाँ ठीक है, ओके. आगे देखो, लीनियरली हो गया एक वर्ड. और बताओ कौन सा वर्ड है इसमें? और नहीं है मैम कोई भी. मैम विडंड क्या होता है? डोमिनेट्स का क्या मतलब है? डोमिनेट करना मैम, हावी होना किसी पे, डोमिनेट करना, रोब डालना. ठीक है, हाँ एक तरह से डोमिनेट करना. रोड ट्रैफिक डोमिनेट्स ट्रांसपोर्ट सिस्टम, मतलब सबसे आगे है, सबसे ऊपर है. चलो आगे कौन सा वर्ड है और बताओ मैम? ये एक्सपेंस के स्पेलिंग देखना. एक्सपेंसेस ऑफ लैंड इज लैंड के हिस्से. एक्सपेंस, एक्सपेंस स्पेलिंग सही है. एक्सपेंसेस थर्ड फॉर्म. हाँ ठीक है. हाँ ये एक्सपेंस ही वर्ड है, एक्सपेंसेस. ये मैं डिक्शनरी में दिखा दूँ.
expanse. Achha, a wider area of something. ठीक है? Okay. Yes, ma'am. Expanses ही आधे बच्चे गलत लिखते हैं इसको, सिंगल एम डालते हैं यहाँ पे. आप में से कोई है जिनको सिंगल एम पता था इसके स्पेलिंग का? मैम मेरे को पता था, आपने मिस्टेक भी निकाली हुई है. हाँ, सिंगल एम लिखते हैं मोस्टली बच्चे, लिसनिंग में ये वर्ड बहुत आता है और फिर जीरो हो जाता है. अगर आप अकोमोडेट लिख भी आते हो तो भी जीरो आ जाता है क्योंकि स्पेलिंग गलत कराते हो. अब ये स्पेलिंग सबने नोट कर लिए? यस मैम. मेट्रोपोलिस क्या होता है मैम? मेट्रो सिटीज टाइप का कुछ. मेट्रोपोलिस, बिल्कुल. मेट्रोपॉलिटन सिटी को मेट्रोपोलिस कहते हैं. ठीक है, जिस सिटी की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा उसको मेट्रोपॉलिटन सिटी कहते हैं. ठीक है मैम. सैंपलिंग मींस, देखो जो मैं सी आस्क्ड इन अ सर्वे टू आइडेंटिफाई द टॉप इन्फ्लुएंस शेपिंग द अमेरिकन मेट्रोपोलिस, अ सैंपलिंग ऑफ अर्बन हिस्टोरियंस, सोशल साइंटिस्ट एंड आर्किटेक्ट्स. मतलब कुछ अर्बन हिस्टोरियंस को, कुछ सोशल साइंटिस्ट को, कुछ आर्किटेक्ट्स को, जो मतलब कुछ सैंपलिंग, मतलब उनमें से कुछ को. सैंपल क्या होता है? किसी चीज का थोड़ा सा हिस्सा सैंपल होता है ना. सैंपल सैंपलिंग, उनमें से कुछ कुछ को ले लिया इन्होंने. ठीक है. एज एज सिटी स्प्रॉल क्या होता है? स्प्रॉल हाइपरमार्केट्स क्या होती है मैम? सुपरमार्केट्स. हाँ, बड़ी बड़ी सुपरमार्केट्स. जब ये सुपरमार्केट्स, ये बेलून्ड क्या क्या मतलब है? एक्सपैंड. ठीक है, एक्सपैंडेड. डबल एल डबल ओ स्पेलिंग बेलून के देख लो, ये भी लिस्निंग में आते हैं. मैम सबर्न मतलब मैम आउटस्कर्ट मैम. हाँ, आउटस्कर्ट. सबर्ब्स इज आउटस्कर्ट. ठीक है, ओके. व्हीकल फ्लीट्स. अब फ्लीट्स का मतलब पूछा था पहले किसी ने. यस मैम. मैम सबर्बन का क्या बोले थे? सबर्बन मींस आउटस्कर्ट्स. फ्लीट होता है ग्रुप ऑफ शिप्स है, ऑफ मिलिट्री शिप्स है, और फ्लीट ऑफ डिस्ट्रॉयर. यहाँ पे फ्लीट कारों के लिए यूज किया गया. ठीक है, वैसे फ्लीट ये भी होता है द फ्लीट ऑफ सोल्जर्स. फ्लीट और ग्रुप ऑफ प्लेन्स, बसेस, टैक्सीज ट्रैवलिंग टुगेदर. ठीक है, तो फ्लीट ऑफ कार्स भी जो ट्रैवलिंग टुगेदर है. ठीक है, यस मैम. ओके, आगे देखो कौन सा वर्ड है. ये कलेक्टिव नाउन है मैम. फ्लीट ऑफ सोल्जर्स भी होता है. हाँ, फ्लीट ऑफ सोल्जर्स भी होता है, बिल्कुल. ठीक है, एस्केलेटिंग. एस्केलेटिंग का क्या मतलब है? इंक्रीजिंग. ठीक है, एस्केलेटिंग इज इंक्रीजिंग. आगे देखो पेडेस्ट्रियंस क्या होते हैं? पैदल चलते हैं. और जो जो घोड़े पे चलते हैं क्या कहते हैं? घोड़े पे चलने वालों को क्या कहते हैं? इक्वेस्ट्रियन. इक्वेस्ट्रियन मैम स्पेलिंग EQUESTRIAN. इक्वेस्ट्रियन. ओके, मैं आपको डिक्शनरी में दिखाती हूँ. इक्वेस्ट्रियन. इक्वेस्ट्रियन कनेक्टेड विद राइडिंग हॉर्सेस एस्पेशली एज ए स्पोर्ट. ठीक है, इक्वेस्ट्रियन हो गए. ओके, कंजेस्टेड रोड्स. कंजेस्टेड रोड्स का क्या मतलब है? मैम जैम्ड होती है जो कंजेस्टेड. जाम. जाम. अच्छा, जब आपको कभी कभी जुकाम होता है और आपको डॉक्टर बोलता है कि छाती जम गई है, उसका क्या मतलब है? छाती क्या हो गई है? कंजेशन. चेस्ट कंजेशन. कंजेशन, चेस्ट कंजेशन. ओके, ये तो आपको पता चली गया. हेलीकॉप्टर फ्लीट. अब यहाँ पे फ्लीट क्या? हेलीकॉप्टर का झुंड जो इकट्ठे जा रहा है. ठीक है, roads. अच्छा, wealthiest का तो मतलब पता है. ecosystems connected to the environment. ठीक है, profound changes means बहुत बड़ी changes. ठीक है, और देखो कोई word. मैम profound coincide भी use होता है. profound क्या use होता है? coincide यानी कि wisdom. हाँ, profound coincide. ये शेक्सपियर का वर्ड है मैम वैसे.
मेरे को आपका वो जो मीनिंग है वो वर्ड का समझ नहीं आया आपने. CONCEIT CON मैम प्रोफाउंड का लिख लीजिए मैम. CIET ये क्या है? डिक्शनरी दिख रही है आपको? यस मैम यस. CONCIET concise. Too much pride. Okay, this is not conceit. आप इसको गलत प्रोनाउंस कर रहे हो. अच्छा. Conceit है. Conceit. है. Okay. Conceit. Profound conceit. Too much pride. Conceit. ठीक है. Conceit. चलो. Conceit. Conceit. ठीक है. इसके और examples. This is also used with wisdom as well. The idea of the wind singing is a romantic conceit. The idea of the wind singing is a romantic conceit. Conceit hai, theek hai? Okay. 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 Aur koi word dekho isme. Paved roads hoti hai jo roads ke sidon mein paving hui hoti hai. Theek hai? Paved ka matlab hai chalne ke liye jo jagah rakhte hai wo. मैम सपाट होता है पेव्ड मतलब सपाट नहीं का मतलब ये भी होता है इसका मिनिमम पेव्ड पेव पेव का मतलब है पेव समथिंग कवर ए सरफेस ऑफ फ्लैट स्टोन्स और ब्रिक्स. ठीक है. पेव्ड रोड्स इज ब्रिक रोड्स. द स्ट्रीट्स आर पेव्ड विद गोल्ड. इसका क्या मतलब है द स्ट्रीट्स आर पेव्ड विद गोल्ड? मैम गोल्ड से कवर है स्ट्रीट्स. इडियोमैटिक इंग्लिश है. इसका मतलब है कि किसी जगह में पैसा कमाना बहुत इजी है. जैसे पता है जब मैं नई नई यहाँ सेटल हुई थी ना यहाँ के बहुत लोग दुबई गए हुए थे तो दुबई जाने का मतलब था बड़ी पुरानी बात कर रही हूँ 35-40 साल पुरानी बात कर रही हूँ जो दुबई चला गया मतलब वो बहुत कमा के आएगा. तो कहते थे उस दुबई का वीजा लग गया दुबई लग गई उसकी वो बहुत अब बहुत पैसे है. तो ये वहां पे स्ट्रीट्स आर पेव्ड विद गोल्ड कहावत सही है कि वहां पैसा कमाना बहुत इजी है. ठीक है ये समझ आ गया मतलब किसी जगह पे जहाँ पैसा कमाना इजी है वहां कहते हैं स्ट्रीट्स आर पेव्ड विद गोल्ड हियर. ठीक है ये इडियोमैटिक इंग्लिश है. चलो मैंने भी सीख लिया आपके साथ साथ. अच्छा चलो आगे बताओ और कोई वर्ड है. कॉन्ट्रीब्यूटर क्या होता है? मैम बॉर्न होता है. मैम बॉर्न ई पर देखो आपका वो ऐसे है. एक ऐसे सुनो एक ऐसे है कि बच्चों को अपनी हायर एजुकेशन की कॉस्ट खुद बियर करनी चाहिए के गवर्नमेंट को देनी चाहिए टर्शियरी एजुकेशन. तो हम लिखते हैं द कॉस्ट शुड बी बोर्न बाय द गवर्नमेंट और वेदर इट शुड बी बोर्न बाय द स्टूडेंट. तो ये बोर्न है. ओके अगर ई हटा दो तो प्रोनाउंसिएशन हो जाती है बोर्न पर ये इसकी प्रोनाउंसिएशन है बोर्न बोर्न. ओके बोर्न बाय द सोसाइटी. ठीक है. चैलेंज क्या होता है? मैम चैलेंज डिफिकल्टी. हाँ हाँ ठीक है. ओके क्लीनर टेक्नोलॉजीज कौन सी होती हैं? मैम जिसमें कोई रेसिड्यू ना बचे. जिसमें एयर पोल्यूशन या कोई पोल्यूशन ना हो. ठीक है. हां जी मैम एक बात पूछनी थी. हाँ मैम जो मॉडल्स होते हैं जैसे कैन कुड विल वुड शुड वाले मैम इनके साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यूज होती है ना? हाँ बिल्कुल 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 ठीक है. ऑलवेज okay you cannot say I should went there I should go there should ke baad uska first form can I can went there bhi galat hai I can go there. Okay, okay. First form of verb hoti hai. theek hai okay ma'am. aur koi word dekho. viability kya hoti hai? possibility ma'am. possibility जहाँ पे हो सके कोई चीज उसको कहते हैं जहाँ वायबिलिटी ऑफ साइकिलिंग वॉकिंग पब्लिक ट्रांसपोर्ट. ठीक है. और देखो कोई वर्ड इसमें से. एनी अदर वर्ड? परसेप्शन क्या होती है? सोच मैम. हाँ ठीक है.
रॉबरीज क्या होती हैं? चोरी मैम. चोरी मैम. चोरी तो थेफ्ट होती है, रॉबरी डाका होती है. थोड़ा फर्क है. ओके यस मैम. हाँ, रॉबरी इज डाका, चोरी इज चोरी. रॉबरी तो रॉबर्स आते हैं, डाकू रॉबर. ओके और चोरी करते हैं थीव्स. कैसे पता भी नहीं चलता. डाका कैसे डलता है? सामने बंदूक दिखा के. ठीक है तो आप बताओ, रॉबरीज बसेस में रॉबरीज हो सकती है कि थेफ्ट हो सकते हैं? ज्यादा रॉबरीज ही होंगी ना. रॉबरीज यस मैम. मैम एक और लाइन है मैम इसी पैसेज में. मैम एक मिनट मैम. यहाँ पर लेयर टू, मैनी यंग पीपल गेटिंग अ ड्राइवर्स लाइसेंस इज अ राइट ऑफ पैसेज. मैम इस लाइन का मीनिंग क्या है? इसका मतलब है कि उनको कहीं आने जाने का एक राइट मिल जाता है. एक मतलब उनको एक अधिकार मिल जाता है. एक अधिकार मैम. फ्रीडम टू मूव मैम, कहीं भी जाने. आगे देखो कोई वर्ड मैम. ये कंजेस्टेड रोड मैम एच में मैम. थ्वार्ट. थ्वार्ट होता है. थ्वार्ट का मतलब मैंने तब भी देखा था. मैं आपको बता दूं, किसी को थ्वार्ट करना मींस किसी को प्रिवेंट करना कुछ करने से. व्हाट दे वांट टू डू, प्रिवेंट समबडी. ठीक है. थ्वार्ट इज टू थ्वार्ट समबडीज प्लान्स. ठीक है. शी वाज थ्वार्टेड इन हर अटेम्प्ट टू टेक कंट्रोल ऑफ द पार्टी. थ्वार्ट समबडी, वर्ड ओरिजिन, एक्स्ट्रा एग्जांपल्स. Her his ambition to be a painter was thwarted by a poor eyesight. मतलब उसकी eyesight poor थी, painter बनना चाहता था पर वो poor eyesight की वजह से नहीं बन पाया. Thwart हो गया. मतलब poor eyesight thwarted his ambition to be a painter. ठीक है. अच्छा आप बताओ इसमें से कोई है और कोई word? वेस्टेड इंटरेस्ट क्या होते हैं? ये भी मैंने एक ऐसे में वर्ड डाला हुआ है, वेस्टेड इंटरेस्ट. देखो अगर रिच कंट्रीज पुअर कंट्रीज की हेल्प करें पैसे से, तो कई पॉलिटिशियंस विद वेस्टेड इंटरेस्ट्स मे नॉट लेट द मनी रीच द पीपल. मैम ग्रांट. हाँ मैम ग्रांट मींस? नहीं, वेस्टेड इंटरेस्ट मींस बुरे उनके इंटरेस्ट, जो अपने सेल्फिश इंटरेस्ट, जो वेस्टेड इंटरेस्ट होता है पर्सनल रीजन फॉर वांटिंग समथिंग, सेल्फिश रीजन, एस्पेशली बिकॉज यू गेट सम एडवांटेज फ्रॉम इट. ठीक है. वेस्टेड इंटरेस्ट काम करके एक्सेप्ट करना. ओके चलो आज की रीडिंग हो गई, तो वी विल गेट बैक इन 10 मिनट्स फॉर टुडेज मैप. मैप की है क्लास आज, जनरल वालों की क्लास नहीं है, एकेडमिक वालों की है. आई विल बी टीचिंग हाउ टू राइट द मैप्स. ओके मैम नेक्स्ट क्लास से बोल. हाँ नेक्स्ट क्लास है 10 मिनट्स बाद आपकी. तो अब जनरल वाले स्टूडेंट्स को अब कल ज्वाइन करना है हमें 10 बजे. अच्छा मैम कल होगी क्लास? हाँ अब कल होगी. आज अभी राइटिंग की क्लास है फॉर एकेडमिक स्टूडेंट्स ओनली. ओके मैम एक बात पूछनी थी. मैम ये वाली रीडिंग तो थोड़ी सी ठीक थी, भी मीडियम थी, जल्दी हो गई समझ में भी आ गई. मैम मैम जो थोड़ी सी जैसे कैम्ब्रिज स्टाइल है उसमें मैम ना थोड़ी सी डिफिकल्टी आ जाती है, जैसे एग्जाम में मैम वो एक तो टाइम का प्रेशर हो जाता है मैम, वहां पर नहीं मिलते, तो उसके लिए क्या कर सकते हैं? बेटे जितनी प्रैक्टिस करते जाओगे ना रीडिंग्स आपको इजी लगती जाएंगी. बिलीव मी आई एम टेलिंग यू द ट्रूथ. ओके आप ऐसे रीडिंग करके छोड़ो मत. अभी हमने रीडिंग कर ली 23 मिनट्स में, बाद में हमने 23 मिनट्स और लगाए रीडिंग करने में. आप रीडिंग को ऐसे छोड़ दोगे, उसको सीखोगे नहीं, फिर नहीं आएगी. जितना आप अपना डेवलप करोगे ना अपनी वोकैबुलरी, उतनी आपको रीडिंग्स इजी लगती जाएंगी डे बाय डे.
Okay, ma'am. Thank you. Okay. And if the reading is difficult, it is difficult for everyone. तो आपको आप अगर आपने अच्छी प्रैक्टिस की है ना आप बाकियों से अच्छा कर लोगे उसको. Okay, मेरे पास ऐसे स्टूडेंट हो रहे हैं थ्रू आउट जिनको मेरे को पता होता था कि इन्होंने बहुत हार्ड वर्क किया. अगर मुझे आके बोलते थे मैम आज रीडिंग मेरी अच्छी नहीं हुई एग्जाम में, तो मैं उनको बहुत बार ऐसे हुआ मैंने कहा अगर आपकी अच्छी नहीं हुई ना तो रीडिंग में आपके 6.5 है, अगर आप अच्छी कर आते तो 8 थे, अच्छी नहीं हुई तो 6.5. कहते नहीं मैम मैं पेपर दोबारा भरना. मैंने कहा दोबारा रिजल्ट आने पे भरना, रीडिंग में 6.5 आ जाएंगे. बिकॉज मुझे स्टूडेंट का पता होता था और सही होता था उसके 6.5 आ जाते थे रीडिंग में, क्योंकि मुझे पता होता था कि इसकी अच्छी नहीं हुई इसका मतलब इसने 10-12 गलतियां कर दी हैं, 6.5 के लायक तो फिर भी करा है. तो 10-12 गलतियां भी वो बच्चा जो है ना उसकी मुझे लगता था कि खराब हुई. अगर आप बहुत प्रैक्टिस करोगे आपकी रीडिंग खराब भी जाएगी ना तो भी 6.5 से कम की नहीं जाएगी. समझ गए बात को? प्रैक्टिस करते रहो सिंसियरली, डू सिंसियर प्रैक्टिस. मम्मी सर पैनिक नहीं होना है, बस करते जाओ. हाँ पैनिक बटन मैंने कल भी बोला था, पैनिक बटन ऑफ रखना. ओके उसका वो बटन ऑन करना ही नहीं है पैनिक वाला. ठीक है देखो 6 बैंड के लिए ना आप 17 मिस्टेक्स कर सकते हो. ठीक है विच इज अ वेरी बिग नंबर. ठीक है वो सोचो, वो सोच के चलो. 7 बैंड के लिए जनरल के स्टूडेंट्स 5 गलतियां कर सकते हैं और एकेडमिक के स्टूडेंट 10 गलतियां कर सकते हैं. ठीक है जो क्वेश्चन तंग कर रहा है उसको छोड़ दो, वो भी सीखो कि कैसे छोड़ना है उसको. चलो 10 मिनट में वील गेट बैक. ठीक है ओके बाय. ओके मैम बाय.